ट्रैक्टर है या भुस्से का गोडाउन। आज गोलू भैया ने बुलाया, बोला मसूरी का दौनी है यार, तेरे खेत में रोज कुछ होता ही है। फिर भी हम पहुंचे गोलू के खेत, साइकिल को लगाया 10 करोड़ के महल के नीचे। पर सोचने वाली बात यह है, इतनी सारी मसूरी को खेत में कैसे ले जाएंगे। पहले ट्रैक्टर को बुलाया और मसूरी के सुरक्षा के लिए ट्रैक्टर के नीचे एक बड़ा सा पन्नी बिछाया। फिर हमें मिल गया मसूरी उठाने के लिए एक यंत्र, मतलब कपड़ा पर मसूरी को लोड किया और ट्रैक्टर के पास लाकर रख दिया। फिर दौनी स्टार्ट हुआ। ट्रैक्टर ने बोला मैं एक जगह नहीं रुकता, तो फिर उसे दूसरे जगह लगवाया। फिर उसमें भुस्सा फंस गया, हाथ के मदद से भुस्से को निकाला तो दोबारा दौनी स्टार्ट हुआ। थोड़ी देर में सारी मसूरी का दाना निकल गया। तो गोलू खुश, हम भी खुश। ब्लॉग पसंद आया तो एक लाइक जरूर से करके जाना।